स्वागत है आपका इस वीडियो में। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। आज है हमारे पास NS 125 और ये भाई की गाड़ी में से इंजन में से बहुत बुरा आवाज़ आ रहा था, जिससे भाई परेशान हो गए थे और हमारे पास आए तो अभी हमने इनका टॉप कवर खोला है। और टॉप कवर खोल के देखा तो अंदर से इतना इंजन का बुरा हालत है कि सोचो मत। अगर ऊपर ही इतना बुरा दिख रहा है तो अंदर में कितना गंदगी फैला हुआ रहेगा। अगर आप जब भी ऑयल डालो तो अच्छा वाला ही डालना और टाइम पर डालना, जिसकी वजह से आपकी भी गाड़ी की ये हालत ना हो। तो अभी हमने अंदर से खोल के देखा तो पूरा टैबलेट लूज पड़ा है और बाइक का टाइमिंग चेन भी गया है, जिसकी वजह से गाड़ी में से बहुत बुरी आवाज़ आ रही है। तो इतना बुरा हालत है, ये देखो कितना गंदगी भरा पड़ा है। जब भी आप ऑयल चेंज करो तो ऑयल के साथ ऑयल फिल्टर भी चेंज करना। मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय, टेक केयर।